friends, today we are going to do the top coat. I'm getting many queries कि top coat कैसे करते हैं. बहुत बारी लोगों को bubbles का problem आ रहा है या top coat evenly spread नहीं हो रहा है. So I'm going to explain you how you can do the top coat perfectly. So for top coat, I'm going to use eco card. This is the best resin for doing any artwork or for the top coat also. Now, as for the background temperature, right now I have mixed my resin at least 45 minutes before. अगर आपके अगर temperature बहुत high है, तो please resin को आप 30 minutes तक bucket में रख सकते हैं mix करके. Now the resin has auto bubble release quality, so धीरे-धीरे resin is going to be absolutely clear. So जितना कम आप low torch और heat gun use करेंगे आपके top coat में, आपका top coat उतना ही perfect होगा. Okay, we are going to do the top coat on various surfaces today. One is wood and resin. Now this is complete wood, teak wood, and in between there is an engraving और उसके ऊपर हमने resin डाला है. Now if you can see this, this is complete resin जो पूरी thickness है, almost 15 to 16 mm है, और this is complete resin slab. उसको हमने sanding करके बिल्कुल top coat के लिए ready कर लिया है. And the third one is HDF. This is high density fiber. सेम उसमें भी एनग्रेविंग है, रेजिन के एक लेयर डाल दिया है, और देन वी आर गोइंग टू डू द टॉप कोट ऑन दिस आल्सो. सो हर सरफेस के लिए टॉप कोट का प्रोसीजर सेम होता है. आपका सरफेस बिल्कुल क्लीन होना चाहिए, उस पर कोई डस्ट नहीं होना चाहिए. आप रेजिन पोर करने से पहले एक बार उसको क्लीन कर लीजिए, एंड देन मिक्स योर रेजिन एंड कीप इट इन द बकेट फॉर 30 टू 45 मिनट्स एज पर द टेम्परेचर इज देयर इन योर सिटी, एंड देन यू आर ऑल सेट फॉर द टॉप कोट. ऑल यू हैव टू डू पोर वेरी स्लोली. कभी भी बहुत ऊपर से रेजिन पोर मत करिए, जितना हो सकता है उतना अपने टेबल के या अपने किसी क्लोज में जाके रेजिन पोर करिए. वेयर योर ग्लास बिफोर यू स्टार्ट वर्किंग विद रेजिन, एंड आफ्टर पोरिंग जस्ट स्प्रेड स्लाइटली विद योर हैंड. जितना आप उसमें मूवमेंट कम रखेंगे, आपकी रेजिन में बबल्स कम आएंगे. सो दैट इज द ओनली थिंग्स वी नीड टू अंडरस्टैंड व्हेन वी आर डूइंग अ टॉप कोट, दैट इट इज नॉट लाइक अ पोरिंग. लाइक आप कलर मिक्स करके पोर करते हैं, हीटर यूज करते हैं, वी मर्ज वी मिक्स अ लॉट. But when we do the top coat, it should be very slowly and elegantly. So you just have to pour very slowly, spread nicely with your hand, and use torch just once. So let's start. Okay, so हम सबसे पहले start कर रहे हैं only resin से. This is full resin and it has a points inside. इसको हमने demold करने के बाद में एक बार sanding कर दिया है, so that पूरा जो इसका surface है वो leveled हो जाए. बिकॉज अनइवन सरफेस पे रेजिन इवनली नहीं स्टे होगा, इट्स गोइंग टू स्टार्ट फ्लोइंग डाउन फ्रॉम द साइड्स. सो जस्ट सैंड इट डाउन वंस विद अ 40 ग्रिट, दैट्स इनफ. इट्स टू हेजी राइट नाउ एज यू कैन सी, सो वी आर गोइंग टू स्टार्ट विद दैट. एज यू कैन सी माई रेजिन इज एब्सोल्युटली क्लियर. आई एम गोइंग टू स्टार्ट पोरिंग हेयर फ्रॉम द सेंटर. See the clarity. It all you have to understand that don't you know, pour from the height and don't let a lot of bubbles be there inside the resin once you are pouring. So just pour slowly and then start spreading very slowly just with your one finger, or you can spread with the pop stick also. But मुझे हमेशा लगता है कि हाथों से हमारे पास ज़्यादा control होता है. Make sure you are covering the sides also, so that आपको sides के लिए दोबारा से pour ना करना पड़े. So cover the sides and slowly spread the resin on all over the surface. थोड़ा resin की और जरूरत है. I'm just again pouring slowly and then spread slowly. And that's all. You don't have to actually mix a lot or you know run your hands also a lot. Just run your fingers slightly on the sides. Your resin should cover the sides also. Then only it's going to be clear. अगर sides पे resin नहीं आया तो वो hazy ही रह जाएगी. So it's better कि जब आप टॉप कोट ऊपर की सरफेस पे कर रहे हैं, एट द सेम टाइम यू हैव टू डू इट ऑन द साइड्स आल्सो. यू कैन स्टिल सी द बैक साइड इज हेजी बिकॉज वंस दिस क्लेयर इज गोइंग टू ड्राई, आई विल सैंड डाउन द बैक साइड अगेन एंड आई विल डू द स्मॉल पोर ऑन द बैक साइड आल्सो. सो दैट्स द ओनली रूल, व्हेनेवर यू आर मेकिंग एनीथिंग विद रेजिन, इट्स लाइक कंप्लीट स्लैब ऑफ रेजिन. सो फर्स्ट यू हैव टू कवर द टॉप एंड द साइड्स. इट शुड बी इन द सेम डायरेक्शन. आप टॉप अलग और साइड्स अलग नहीं कर सकते हो. सो आपको एक ही साथ में एक ही पोर में टॉप और साइड्स कवर करना है. वेट फॉर 48 आवर, उसके बाद में टर्न इट अराउंड, कीप इट ऑन द क्लॉथ एंड सैंड डाउन द ड्रॉप्स. इट्स गोइंग टू हैव अ लॉट ऑफ ड्रॉप्स हियर ऑन द बैक साइड एज यू कैन सी. सो यू जस्ट हैव टू सैंड डाउन दोज ड्रॉप्स एंड मेक द बैक साइड क्लीन एंड फ्लैट, एंड देन यू कैन पोर अ वेरी टाइनी लेयर एट द बैक साइड. इट जस्ट हैव टू बी क्लियर.
जो बैक साइड में लेयर डालते हैं वो बहुत ज़्यादा थिक होने की जरूरत नहीं है. सो दिस इज ऑल यू हैव टू डू व्हेन इट कम्स टू द ओनली रेजिन पीस. सो वी आर डन विद द ओनली रेजिन. अगेन आई एम जस्ट गोइंग टू स्प्रेड माय फिंगर रन माय फिंगर्स ऑन द साइड्स एंड वी आर डन. दिस हैज अ टाइनी लेवल डिफरेंस. अभी भी जो रेजिन यहाँ है वो डाउन है और लेवल रूट का अप है. सो फर्स्ट आई एम गोइंग टू फिल दिस एरिया सो दैट पूरा पीस एक लेवल में आ जाए एंड उसके बाद में आई स्टार्ट स्प्रेडिंग ऑन द वुडन एरिया. Fill this wooden this embossed area, sorry, this engraved area first, and then I'll spread on the outer area. आपका टॉप कोट पूरा एक लेवल में होना चाहिए. It should not be like ऊपर नीचे. आप जब टेबल को एक साइड से देखेंगे तो जो उसमें शेडो दिखती है वो पूरी एक लेवल में दिखनी चाहिए. That means your top coat is perfect. That should be your target. अगर अनइवन सरफेस है या जो शेडोज में आप देख रहे हैं वो अनइवन नजर आ रही है तो आपका टॉप कोट परफेक्ट नहीं है. सो ऑल यू हैव टू डू इज जस्ट स्प्रेड इट स्लोली एंड वेट फॉर सम टाइम एंड देन हैव अ लुक दैट हाउ इट इज लुकिंग. एंड अगेन आई एम स्प्रेडिंग इट स्लोली विद माई हैंड्स कवरिंग द एंटायर वुड. Running my hands on the sides also because again top coat आपका side के साथ में synchronize होना चाहिए. It should not look like sides अलग हैं और top layer अलग है. So the same layer will go on the sides also. So you can see I have filled the entire area with the resin. All you have to understand that always run your hands on the sides as well. आपका top layer and sides हमेशा synchronize होनी चाहिए and one even layer of clear resin and that's enough. You need not to do a lot of pour when it comes to clear resin. Maximum it's going to hold 1 or 2 mm, that's it. So even if you are going to pour a lot of resin, slowly it will start dropping from the sides. So better hai ki hum utna hi resin dale jitna ki aapke top ke liye zaruri hai. Leveling is one thing you have to check. Aapka table tilted nahi hona chahiye. Agar aapko lagta hai ki resin sara ek side se girna shuru ho gaya, to just pull that side and put something underneath so that you can balance. And always aapka jo टेबल है या जो भी पीस फैब्रिक्स अंडरनीथ टू मेक इट अ बैलेंस एंड दैट्स ऑल यू हैव टू वरी अबाउट योर वुडन टॉप कोट. इट शुड बी नाइसली लेवल्ड एंड दैट्स इट. नाउ लेट्स मूव टू द एमडीएफ वंस. सो दिस इज एचडीएफ. आई हैव पेंटेड इट वाइट एंड देन आई पोर्ड अ लेयर ऑफ रेजिन ऑलरेडी एंड देन फिल्ड द ग्रूव्स विद अ ब्राउन कलर. नाउ द क्लियर रेजिन इज गोइंग टू फिल द एंटायर एरिया. दीज ग्रूव्स जो इसमें स्पेस बाकी है दैट इज गोइंग टू फिल विद रेजिन और जो पूरा एरिया है उस पर अगेन इट्स गोइंग टू हैव अ क्लियर रेजिन. नाउ द टॉप कोट हैज द पर्पज टू मेक इट इवन. दैट इज हाउ वी डू द लाइक दैट इज वाई वी डू द टॉप कोट. द एंटायर सर्फेस शुड लुक वन. सो आई एम गोइंग टू स्टार्ट फ्रॉम द सेंटर एंड स्लोली विल कवर द साइड्स एंड द एंटायर टॉप. Pour a little. Again, take your one finger and slowly. First, I'm going to fill all these gaps. Now it is done. Filling other side. And जैसे ही आप top coat डालते हो ना, आपके जो design है नीचे, उसमें एक अलग सा 3D effect आने लगता है, which is very much required. That is the quality of resin that the moment you are going to add another layer, आपका जो base layer है, that start looking like a 3D. So top coat is must. Don't ever skip doing a top coat. जब आप पोर करेंगे तब आप रियलाइज करेंगे कि आप टॉप कोट ना करके क्या मिस कर रहे थे. अगेन आई एम गोइंग टू रन माई हैंड्स ऑन द साइड्स. द साइड शुड ऑलवेज सिंक्रोनाइज विद द टॉप कोट स्पेशली इन द एरिया लाइक दिस इज फुली वाइट टेबल. सो इट हैज टू गो ऑन द साइड्स फॉर श्योर. सो जो इवननेस है दैट विल कम विद योर साइड्स एंड टॉप ऑल टूगेदर. Now all the top coat has done and I'm going to use blow torch just once. आपको blow torch और heat कर दोनों heat का बहुत ज़्यादा we need to provide a lot of heat. So जितना कम होगा उतना आपका top coat perfect होगा. Just once I'm going to run so that जो बहुत ज़्यादा prominent bubbles हैं. When we are going to spread resin with hands, जब हाथ से उसको स्प्रेड करते हैं तो उसमें हम बबल्स और आई मीन एयर हम और ऐड कर देते हैं. सो दैट बबल्स विल बी देयर राइट नाउ ऑन द एंटायर सर्फेस. सो यू जस्ट हैव टू यूज ईदर अ हीट गन और अ ब्लो टॉर्च जस्ट वंस. उसके उससे ज्यादा नहीं.
हैव टू अंडरस्टैंड दैट डोंट पोर वेसल इमीडिएटली आफ्टर मिक्सिंग. थोड़े टाइम इसको बकेट में छोड़िए एज पर द टेम्परेचर ऑफ योर रेसिपी एंड देन स्टार्ट पोरिंग फ्रॉम द बॉटम एंड देन जस्ट स्प्रेड स्लाइटली विद योर हैंड्स. कभी भी इसको बहुत स्प्रेड मत करिए. यूज ब्लो टॉर्च ऑफ हीट गन जस्ट वंस. अच्छा उसके बाद में अगर आपको बबल्स दिखते हैं तो क्या करें, जस्ट कीप अ टूथपिक इन योर हैंड एंड यू कैन जस्ट स्प्रेड इट. दैट्स इनफ. यू डोंट हैव टू यूज ब्लो टॉर्च और हीट गन अगेन एंड अगेन. दैट्स गोइंग टू मेक योर रेजिन थिन अगेन एंड इट्स गोइंग टू स्प्रेड मोर एंड देन यू विल फाइंड जब क्लियर कोट ड्राई हो गया तो उसमें पिट्स हैं. And most of the time, this complaint only coming that why I'm getting those pits in the clear coat. That is because you are using unnecessary heat to the resin, which is not required. The resin is going to cure on its own time. So that is all you have to understand about top coat. Hope it's going to help you. Thank you so much. I will meet again.